गुटखा खाने वाले लोग भारत को गंदा करने के साथ सरकार को कितने रुपए का नुकसान करवा रहे हैं। आपने अक्सर बिल्डिंग के स्टेयर, लिफ्ट या ट्रेन के डब्बे के कोने कोने में लाल रंग का गंदा पानी जरूर देखा होगा, जो हमारे कुछ महान लोगों की दी हुई निशानी होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी रेल नेटवर्क यानी भारतीय रेलवे को इसकी सफाई करवाने में सालाना कितने करोड़ों का नुकसान उठाना पड़ता है। सालाना गुटखा तंबाकू के दाग को साफ करने में भारतीय रेल को करीब 1200 करोड़ का खर्च उठाना पड़ता है। इसके साथ ही रेलवे स्टेशन और ट्रेन को साफ करने में कई लाख लीटर पानी भी खर्च करना पड़ता है।